Assalamualaikum viewers, welcome back to your own channel Civil Engineering 54 with a new video। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों को एक बार फिर एक कंस्ट्रक्शन साइट पे लेके जाऊंगा जहाँ पे एक स्लैब की कंक्रीट पोर होगी विद द हेल्प ऑफ मूवेबल कंक्रीट पम्प। तो वीडियो को आप लोगों ने कट नहीं करना, वीडियो को पूरी देखनी ताकि आप लोगों को समझ आ सके किस तरह एक कंक्रीट पम्प के ज़रिए स्लैब की कंक्रीट पोर की जाती है। तो चलो चलते हैं साइड पे जहाँ पे लेबर लगी हुई है और कंक्रीट पोर कर रहे हैं। ये जो हमारा भाई है यहाँ पे, इसी के पास इसका पूरा सेटअप लगा हुआ है और यहाँ से इस कंक्रीट पंप को ऑपरेट कर रहा है। तो ये आप लोग देख सकते हैं इसके डिफरेंट ऑप्शन है। या ये जो मेरा भाई है यहाँ पे, ये इसको उसी लिहाज से ऑपरेट कर रहा है। तो मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।